Society, which works with underprivileged children, and the National Association of the Blind. It's enough for our time. Make some noise, come on, guys and girls. Louder, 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 class. Comedy come out from Star Plus, not only the comedy theaters on Colors TV, and DJ, I'm with you. Don't worry, you will sing the song that you want to sing, but let them try the singing, yeah? Yes, everybody know something? Yes? See, as he told, I still remember when you get a recognition from any of the platform. तो क्या होता है आपके दिमाग में आपकी फर्स्ट मेमोरी आती है जहां आपको पहली बार रिकॉग्नाइज किया गया था तो मेरा गाना था जिसके लिए मुझे पहला अवार्ड मिला था जो बड़े कम लोगों को पता है आई रिसीव द नेशनल अवार्ड इन अ पॉप कैटेगरी दैट वाज द फर्स्ट फ्यूजन आई कंपोज दैट वाज वे मैं जेड़े पासे देखा मैंने तो मैं पहले उसकी कुछ लाइनें सुनाया था अनुराग सामने बैठा है तो उसका जद तो अखियां मिली तेरे नाल वे रहिंदा मेरे दिल विच तेरा ही ख्याल वे अखा दी चमक विच बंगा दी खनक विच हर शे च यारा तू ही तू वसदा होए वे मैं जेड़े रिकॉग्निशंस आपको मिलते हैं ये आपको और अंदर से मोटिवेट करते हैं कि आप और करें वो एक सफर है जो आज 15 साल हो गए हैं चल रहा है और चलता रहेगा अभी something yes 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 something मेरी जान कर ले हमसे एक बार प्यार कौन सर इधर राइट में लेफ्ट राइट राइट और मैं चाहूंगा कि जितने लोग यहाँ पर अवार्ड जीतने वाले हैं उन सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं कंग्रेचुलेशंस बहुत बहुत बधाइयां एंड सचिन ने जैसे कि बताया नेशनल अवार्ड मिला ही है लेकिन अवार्ड की श्रृंखला ऐसी चलती रहेगी चाहे राष्ट्रीय अवार्ड मिलेगा चाहे अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड मिलेगा लेकिन जब तक आपके अपने वाले खासतौर से आपकी फ्रेटरनिटी अगर उसको प्यार ना करे तो हो ही सकता है इसलिए सचिन के लिए एक बार जोरदार ताली चाहिए बड़े ग्रेट ह्यूमन बीइंग एंड बहुत अच्छा म्यूजिक डायरेक्टर मुझे अच्छे से याद है हम लोग दो फिल्मों में प्रोजेक्ट में काम भी कर चुके हैं और स्मिता गोंदकर स्मिता कैन आई हैव फ्यू वर्ड्स माय एज एवरीबॉडी नोस यस आई वाज इन बिग बॉस एंड द जर्नी वाज वेरी अमेजिंग दैट जर्नी गॉट ओवर ऑलमोस्ट अ ईयर बैक ऑलमोस्ट यस ऑलमोस्ट अ ईयर बैक इट्स बीन वन ईयर बैक आई ऑन दिस डे एक्चुअली ऑन दिस डे I had stepped inside the Big Boss house and it's been exactly 1 year and the entire journey has been very very beautiful and it has changed my life definitely since the time I'm out main jab se bahar nikli hu ek bahut alag journey start hui hai meri aur I had never ever imagined never ever thought that my journey is going to take this kind of a turn and it's beautiful and there been a lot of recognitions and I feel good that people have noticed me not only for my acting and my films and other things but also for the kind of person I am and I more than anything I think that's what people really appreciate and talk to me about and come up and appreciate these things and it kind of motivates me to do my best in my work Well, I'll make it simple and nice. I'm here only for Angad. Angad shot me as a photographer, I think about seven years back. Angad was nice and mocha. And he lost a lot of weight. I'm only here for you and obviously Big Children Craft that has always done a lot of teamwork. But thank you for this honor and of course the kind of outfits that he makes are also his... Yeah, exactly, by Pavan Gupta. But I think what he is good at is mainly his photography. And I think, Angad, you still do it? Okay, let's all get our pictures clean. Okay, thanks a lot for having me. Experience for over 18 years in practice. Dr. Nayak is an expert in skin, hair and nail issues in men, women and teens. Along with treating her clients, Dr. Shamila is up to date with the latest technology and trends around the world. Can I have some words from you, please, ma'am? Thank you, Skill Indian and Mr. So basically, what I wanted to say is when somebody recognizes you with an award, but the award is also for skill, definitely it sets you apart and it motivates you to hone your skills and do more better. And I always believe that when you do your work
or you design your work with passion and with skill, definitely you start achieving something closer to creating a masterpiece. So thank you so much and congrats to all the achievers. Thank you so much. Yes, Bollywood superstars, many Miss Worlds and Miss Universe, top politicians, also trained members of the police, army and the navy and the air force. Make some noise and clap for Dr. Vicky Mehta. Sir, please have some words. Well, I'd like to say is that love is the single most healing energy. So if you want to be healthy, love everybody, reach out to everybody, support everybody. The best exercise for the bicep, I say, is uplift the poor. The best exercise for the shoulders is take the responsibility of the under. For the best media professional! Part of that, some introduction, we have to give it to you. He is a successful media and brand strategist, producer, film distributor, entrepreneur of a leading. Wait, sir. Yeah, request everyone to please wait for some more time and the photographers also. Thoda sa aur wait kijiye, just for one more minute. Yes, वहाँ पे आ सकते sir. आप चुपचाप से अच्छा ही काम करते हो और लोग recognize फिर भी पकड़ लेते हैं आपको recognize करते हैं. How does it feel? What is the what are the emotions that you go through? It's a commitment. Once you are recognized by someone, it's a commitment to move forward more strongly and more positively. To try and do something much better and much effective. That's a basic thought one has to keep in mind and keep moving forward. Trust me, I really sort of want to appreciate Angad Ji. आप चुपचाप से अच्छा ही काम करते हो और लोग recognize फिर भी पकड़ लेते हैं आपको recognize करते हैं. How does it feel? What is the what are the emotions that you go through? It's a commitment. Once you are recognized by someone, it's a commitment to move forward more strongly and more positively. To try and do something much better and much effective. That's a basic thought one has to keep in mind and keep moving forward. Trust me, I really sort of want to appreciate Angad Ji. Border पे जाके इतनी जान भी दे दीजिए, जान कुर्बान कर. Skill India Awards 2019 जो आज पुरस्कार जो आपको दिया गया है, क्या कहते हैं, क्या feeling है आपके लिए? सबसे पहले तो बहुत-बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा Skill Indian Awards ग्रुप का और अंगद जी का जिन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं इस अवार्ड का हकदार हूँ. सो आर हार्टेस्ट कॉन्ग्रेचुलेशंस टू मिस्टर अंगद एंड हिज एंटायर टीम एंड इट्स ऑलवेज अ ग्रेट फीलिंग अ ग्रेट प्लेजर अ ग्रेट ऑनर व्हेन योर स्किल्स व्हेन योर टैलेंट व्हेन योर वर्क इज़ अप्रिशिएटेड जब उसकी सराहना होती है जब उसको उसकी प्रशंसा होती है तारीफ होती है तो एक आर्टिस्ट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है उसकी एक्नॉलेजमेंट तालियां या उसकी वाहवाही और पैसा ज़रूरी होता है और खाना भी ज़रूरी होता है लेकिन आर्टिस्ट की जो एक भूख होती है वो मिटती है मेरे ख्याल से एप्रिसिएशन से. अगर आप मैं सिंगर हूँ तो म्यूजिशियन हूँ अगर मैं स्टेज पे गाना गा रहा हूँ और प्रेजेंट करने के बाद अगर कोई क्राउड में से ताली ना बजाए तो इट्स नॉट अ गुड फीलिंग फॉर एन आर्टिस्ट. उसकी जो हौसला अफजाई नहीं होती है उसमें जो जोश होता है वो पूरी तरह से उजागर नहीं होता. तो मेरे ख्याल से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ मैं इस स्किल इंडियन अवार्ड्स का क्योंकि एक नया अवार्ड एक नई उपलब्धि एक नई अचीवमेंट इट ऑलवेज एड्स अप टू योर मोरल एड्स अप टू योर ओवरऑल ग्रोथ एज एन आर्टिस्ट एंड इट मोटिवेट्स यू टू डू बेटर एंड कीप डूइंग बेटर बेटर एंड बेटर ईच ईयर आफ्टर ईयर एवरी सर दो लाइन हो जाए गाने की रामलीला आने दे आज हल्ला देखे गली मोहल्ला चाहत के माथे चंदन का टीका है राम सीता इसमें शर्मो हया की रस्में जिनमें मोहब्बतों का तरीका सीखेगी छोरी और सीखेगा छबीला हे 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 हाँ सीखेगी छोरी और सीखेगा छबीला राम सिया की देखो निराली है प्रेम लीला प्रेम लीला. थैंक यू सो मच. अवार्ड से नवाजा गया है
मुझे बहुत बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और आप लोग को मेरी चेहरे की चमक से पता चल रहा होगा। जैसे मैंने स्टेज पे भी कहा कि हम लोग जर्नलिस्ट हैं, पत्रकार हैं, हम लोगों को दिन रात बहुत काम करना पड़ता है डेली न्यूज़पेपर में, लेकिन हम लोग कोई भी काम इसलिए नहीं करते, हम कोई भी किसी भी क्षेत्र के लोगों अवार्ड के लिए नहीं करते हैं, लेकिन जब हमारे आर्टिकल्स, हमारी लेखनी या हमारे इंटरव्यूज़ की वजह से हमें स्किल इंडिया जैसे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, पारुल जी जैसे जो मेरी बहुत ही पुरानी, बहुत मतलब ऐसा लगता है कि शायद हम एक साथ में पले बड़े और बड़े हुए, इतने एजेस से हम एक दूसरे को जानते हैं, तो वो जब हमें बुलाते हैं एक ऐसे मंच पर जहाँ पर हमें ये बताया जाता है कि आपने एक इतना अच्छा काम किया है और आपको एक किसी पुरस्कार से नवाजा जा रहा है, तो फिर बहुत खुशी होती है, बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पर आकर के और ज़्यादा खुशी इसलिए हुई कि मुझे बहुत सारे अपने लोग नज़र आए, जैसे अभी ये जितने भी मेरे कैमरा पर्सन हैं ये सारे मेरी फ्रेटर्निटी के लोग हैं, ये मेरे लोग हैं, तो मुझे पता है कि ये सारे लोग मुझसे ही जुड़े हैं, मेरा ही हिस्सा है, तो अपने लोगों के बीच में ऐसे आना और इस तरह से सम्मानित होना मेरे लिए एक बहुत ही गर्व की बात है। और मैं अंगद जी का और स्केल इंडिया का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, मैं पारुल जी के बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। आज मेरे लिए ये अवार्ड इसलिए भी स्पेशल है कि मेरे बहुत ही बिजीएस्ट हस्बैंड गालिब असद भोपाली मेरे साथ में आए हुए हैं और वो बिल्कुल बहुत ही शर्मीले हैं, वो ज़्यादा आते नहीं हैं, लेकिन वो आए मेरे लिए समय निकाल करके और यहाँ पर मुझे अपने सभी दोस्तों से मिलने का मौका मिला, तो मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ पारुल जी आपका, अंगद जी आपका, स्किल इंडिया आपका और आप सभी लोगों का जो मुझे रिकॉर्ड कर रहे हैं। And I want to say huge thanks to Angad Arora and Skill Indian Awards for giving us this recognition and honoring us with this award. And I'd like to dedicate this award to my parents, as I said. And best wishes to Skill Indian Awards too. I hope that they continue every year and continue recognizing people, which is a really great thing to do to encourage them to move forward. Ma'am, you see, how does it feel? I'm so happy to be here, part of Skill India Award. Thank you. Thank you so much.